मिठू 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 राजू। हाँ हाँ मिठू क्या करने चढ़ा वहाँ पे? मिठू बोलो इनको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो जल्द से जल्द। पापा कहाँ है? पापा कहाँ है? पापा पापा कहाँ है? जरा पापा को करो, पापा को करो। तो आज मैं स्पेशल चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ, हमारी परशु। ये है ओरेंगो ब्रीड और ये हमारी पर्शियन कैट। हाँ परशु, परशु कम हियर परशु, परशु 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 कम हियर परशु। ये है हमारी पर्शियन कैट। देखो हमारी पर्शियन कैट, कितनी प्यारी सी पर्शियन कैट। लो इसको देखो। हाँ पापा, पापा कहाँ है? पापा, पापा को पुकारो। देखो मैं पीछे जाऊंगा ना, ये पापा को पुकार रहा है पीछे से। पापा को पुकारो, पापा पापा। मिट्टू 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 मिट्टू। पापा कहाँ है? पापा मिट्टू मिट्टू राजू। मिट्टू मिट्टू गार्ड में पूछो। मिट्टू मिट्टू मिट्टू।